हेलो फ्रेंड, इस वीडियो में हम सीखेंगे फर्स्ट लेयर सॉल्व करना। अगर आपको फर्स्ट लेयर सॉल्व करना आता है तो भी आप देख सकते हैं, शायद इसमें कुछ नया सीखने को मिल सकता है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट हम लोग क्रॉस बनाएंगे। क्रॉस बनाने के बाद हम कॉर्नर सेट करेंगे। तो इसका हम लोग ये वाइट और ये ब्लू, ये एज पीस हम लोग ढूंढ लेंगे कहाँ पे है। यहाँ का वाइट और रेड आता और यहाँ पे ग्रीन और वाइट आता और यहाँ पे ऑरेंज और वाइट आता। तो हमारा ये एक पीस यहाँ पे है तो एक बार ये हम लोग को जाना यहाँ पे, लेकिन ये लोग सही पोजीशन पे नहीं है। यहाँ पे है ना, सही पोजीशन में है, टॉप लेयर में है लेकिन सही पोजीशन पे नहीं है। तो क्रॉस तो मतलब बहुत तरीके से बनता है, लेकिन हम लोग थोड़ा अलग बनाएंगे ताकि एक ही बार में हो जाएगा। फर्स्ट में क्रॉस बनता है ये बॉटम में ले जाके 2 बार टर्न करने से, जैसे कि अभी ये है। अभी हम लोग यहाँ पे लगाने के लिए इसको क्या करेंगे, एक बार ऐसे डाउन करेंगे, डाउन करके एक बार सीधा कर देंगे। अभी ये एक रेडी हो गया। अगर नहीं तो सीधा ऐसे डाउन करके 2 बार ऐसे करते, तो ऐसे नहीं मैं बनाता हूँ। मैं ऐसा करता हूँ, थोड़ा सा एडवांस होना भी बहुत ज़रूरी है। तो एक बार ऐसे टर्न करेंगे, टर्न करके सीधा कर देंगे। ये सॉल्व हो गया और ये रेडी है। ये भी आपको देखना है, इसके चक्कर में हम पढ़ेंगे तो ये गड़बड़ हो जाएगा। इसके बाजू में आ रहा है तो एक बार अगर हम लोग इसको भी सेट करना है इसके साथ में, ये तो सेट है रेड वाला सेट है, तो एक बार इधर घुमा देंगे और एक बार इसको कर देंगे। ये रिटर्न करके रेड वाला उठाएंगे तो ये भी रेडी, ये भी रेडी, ये भी रेडी, ये 3 रेडी हो गया। बस एक हम लोगों का ये ऐसे मैच करा देंगे। बॉटम में है तो ऐसे मैच करा देंगे। अगर ये वाइट नीचे है तो हम लोग ऐसे मैच करा के इसको 2 बार घुमा देंगे। 2 बार घुमाने से हमारा क्रॉस रेडी है। अगर आप चाहे तो और भी तरीका है क्रॉस बनाने का। इतना मुश्किल अगर लग रहा है तो इतना मुश्किल नहीं है, आप देखते जाओ। और हम इसके बाद ये एक ही एल्गोरिदम से चारों कॉर्नर सेट कर देंगे, बस ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अभी हम लोग यहाँ का ढूंढेंगे कॉर्नर जिसमें हम लोग हमारा ये वाइट होना चाहिए और ग्रीन और यहाँ पे रेड, जिसमें 3 कलर होगा, ये वाइट ग्रीन रेड, वही यहाँ पे लगेगा। ये जो यहाँ वाला पीस अभी यहाँ हम लोग को दिख रहा है, तो इसको हम लोग बॉटम में ले जाएंगे। कॉर्नर 2 ही जगह रहेगा, या तो टॉप में रहेगा या तो बॉटम में रहेगा, मिडिल में तो आ नहीं सकता। तो इसको हम लोग डाउन कर देंगे, ये पोजीशन से डाउन करेंगे। ऐसे डाउन करेंगे तो वाइट नीचे चला जाता, वो दिक्कत आ जाता लगाने के लिए। तो हम लोग ये साइड करके फिर इसको डाउन करके इसके सामने से हटा देंगे, फिर रिटर्न कर देंगे। अभी हम लोग ये जहाँ लगेगा वहाँ पे लेके जाएंगे। अभी ये हमारा पीस यहाँ का है, तो अभी हम लोग करना कैसे है, बस यही देख लो आप एक बार। एक सेट हो गया ना, तो बाकी का 3 आप खुद अपनी मर्ज़ी से सेट कर सकते हो। वीडियो स्किप करके आराम से आप सेट कर सकते हो। बस एक देख लो आप, उसके बाद आराम से आप कर सकते हो। और यही एल्गोरिदम ये लास्ट में ये कॉर्नर सेट करने में काम आता है। यही एल्गोरिदम है, मैं बता दूँ आपको। या तो इसका 2 एल्गोरिदम आता है। एक तो पहले ऐसे हो जाता, देखो आप, ये यहाँ का है ना, रेड को मैच हो गया और ये जो ग्रीन है यहाँ पे आता है। जैसे कि अभी हम लोग का पीस यहाँ पे लगेगा ऐसे, अभी ये पोजीशन में है। तो ये अगर राइट साइड में है तो हमेशा लेफ़्ट में जाएगा, अगर लेफ़्ट में है तो हमेशा राइट में जाएगा, क्योंकि इधर हम लोग कर नहीं सकते। इधर करने से इसको नहीं कर सकते ना, और यहाँ रहने से इधर करेंगे तो एक बार ये नीचे आता, रिटर्न वहीं पे आता और ये हमारा एक पीस सेट हो गया। बस पहला ये हो गया। दूसरा तरीका ये है, यहाँ पे है ना, यहाँ सेट करना ना, तो देखो आप, एक बार डाउन होता, इधर जाता, ऊपर आता, फिर ये इधर आता, ऐसे आता,
जब तक सेट नहीं होता, जब तक आप ऐसे करते जाओ अचानक से सेट हो ही जाता है। देखो आप, ये भी एल्गोरिदम है, इसमें टाइम लगेगा लेकिन कोई भी पोजीशन होने दो आप, आज इजीली सेट हो जाएगा। अभी ये पीस यहाँ का नहीं है, यहाँ का नहीं है ना, मैं आपको दिखा रहा, ये पीस यहाँ का है। देखो आप, वाइट है और ऑरेंज है, ग्रीन है, वाइट है, ऑरेंज है, ग्रीन है, ये पीस यहीं का है, यह पीस यहाँ का है। तो हम क्या करेंगे, बस एक बार डाउन करेंगे। देखो आप, आर प्राइम हुआ ना, ये डी प्राइम, आर डी, ऐसे करते जाओ आप जब तक सेट नहीं होता। ये पीस यहाँ का नहीं है, जब तक सेट नहीं होता जब तक करते जाओ। ये हो गया, ये भी। अभी हमारा ये बाकी है, ये बाकी है। तो ये हम लोग पहले यहाँ का ढूंढ लेंगे, ये पीस। उसके बाद ये पीस यहाँ आता है, उसमें रेड है ना, रेड है साइड है, तो हम लोग यहाँ का पीस लगाएंगे। यहाँ का यहीं पे है, यहीं पे है। तो ये पोजीशन पे करोगे आप अगर में, तो भी एक बार नीचे करना है और इधर करना है, आपका सेट हो जाएगा। एक बार करके मैं दिखा देता हूँ। एक बार डाउन हो जाता, इधर आता, ऊपर जाता। अभी ये सही पोजीशन में है तो एक ही बार में होगा, नहीं तो इसको भी 2 बार 3 बार करना पड़ेगा। ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बस वही एक ही एल्गोरिदम से पूरा हो जाता आपका। अगर आप चाहोगे तो ये एक बार इधर करके नीचे करके ऐसे भी सेट कर सकते हो। अगर चाह रहे हो कि एक ही एल्गोरिदम मैं लगाऊंगा चारों के लिए, ये चारों के लिए भी वही एल्गोरिदम, ये चारों के लिए भी वही एल्गोरिदम, तो आपको एक बार नीचे करना, इधर करना, ऊपर करना, रिटर्न करना। ये फर्स्ट लेयर हमारा सॉल्व हो गया। इस वीडियो में इतना ही, बहुत जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे कर दो।